आप देखें ये क्या है, एल्बो और ये फाइन। अब इसको हमने अलाइन करना है, ठीक है। कौन सा टूल यूज करेंगे और किस तरह हम इसकी अलाइनमेंट करेंगे ये। अच्छा ये बताएं कि वो कौन सा फ्लंज है जो दोनों साइड से वेल्ड होता है। सबसे पहले तो आप लोग मेरा यही टिकटॉक अकाउंट फॉलो कर लें और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। मैंने अभी अपने यूट्यूब चैनल फैब्रिकेशन विद शुएब पे पाइप फिटर के इंट्रो की वीडियो डिटेल में अपलोड की है। आप लोग काम सीखना चाहते हैं तो मेरा यूट्यूब चैनल फैब्रिकेशन विद शुएब विजिट करें, वीडियो देखें। फ़ायदा हो तो आप लोगों ने अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करनी है। शुक्रिया।